हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं कि सर्दियों में बच्चों को किस तरीके से ठंड से बचाया जाए। तो उसके लिए सबसे अच्छा विकल्प है जायफल। यदि आप बच्चों को नहलाने के तुरंत बाद थोड़ा सा जायफल घिसकर पानी में देते हैं तो ये बहुत ही अच्छा उपाय है और बच्चों को पूरी सर्दी ठंड नहीं लगेगी। तो आप इस उपाय को कीजिए और लाभ उठाएं। और यदि ये उपाय आपको पसंद आया तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।